भाई अगर तुम कॉमेडी वीडियो बनाते हो ना तो ये वीडियो सिर्फ तुम्हारे लिए है। इस वीडियो में मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से ला सकते हो। पहले ये सुनो और सुनोगे। भाई ऐसे ही तुम भी कई सारे साउंड इफेक्ट ले सकते हो, वो भी बिना कॉपीराइट के, कॉपीराइट फ्री। इसमें कोई भी कॉपीराइट नहीं का। तुम अपने चैनल पे अपलोड कर सकते हो, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, हर जगह पे पोस्ट कर सकते हो, कुछ भी कॉपीराइट नहीं है का। ये खुद कॉपीराइट फ्री है और इस ये फ्री है, इसमें कोई पैसा भी नहीं लगेगा। तो चलो वीडियो को करते हैं शुरू। तो तुम्हें भी अपने स्क्रीन पे आ जाना है और तुम्हें अपने गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। और अभी देखो यहाँ पे मैं क्या सर्च करता हूँ, यहाँ सर्च बार में आ जाओ और यहाँ पे तुम्हें लिखना है माई इंस्टेंट। तो मैं लिख देता हूँ, ये देख लो ऊपर आ गया, इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अभी यहाँ से ध्यान से देखना। अब तुम्हें यहाँ पहले वाले सबसे ऊपर पे क्लिक करना है लिंक पे। अब यहाँ से तुम्हारा ये कुछ ऐसा दिखने लगेगा। तो अब यहाँ से देखो भाई मैं कैसे करता हूँ, ये पहले तुम सुन लो। देखा ना भाई। भाई तुम भी ऐसे ही इसे डाउनलोड कर सकते हो, देखो। भाई इसमें कई सारे साउंड इफेक्ट हैं, काफ़ी मज़ेदार मज़ेदार। और इस पर अगर इसको डाउनलोड करना है तो ये इस पर जो लिखा है फा फा पर क्लिक करो और यहाँ से तुम्हें ऐसा दिख जाएगा, ऐड टू माई साउंड बोर्ड, शेयर, कॉपी लिंक करके भी डाउनलोड कर सकते हो। पर यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिया है तो मैं सीधा डायरेक्ट डाउनलोड ही कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करो डाउनलोड MP3 पे और ये देखो भाई तुम्हारा डाउनलोड हो गया। अभी इसे मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। देखो भाई डाउनलोड हो गया है। अब ये डाउनलोड तो हो गया और ये फाइल में आ चुका है। मैं फाइल में भी दिखा देता हूँ भाई तुमको, वरना तुम बोलोगे यार डाउनलोड कर लिया और दिखाया नहीं। फाइल में दिखा देता हूँ, ये देख लो, ये ओपन हो रहा है और यहाँ पे एग्री कर लेता हूँ मैं। और यहाँ पे देख लो भाई यहाँ देख लो भाई डाउनलोड्स में ये तो देख लो भाई ये तुम्हारे फाइल में आ गया है। अब इसको लगाने के लिए, एडिट करने के लिए कैपकट या फिर कोई भी ऐप ओपन कर लो तुम जिससे एडिट करते हो और अपना एक वीडियो लो। अभी देखो आगे क्या करता हूँ, कहाँ से लाना है इसको, कहाँ से कैपकट में एडिट करना है। अब यहाँ पे तुम्हें ऑडियो का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करो और यहाँ से साउंड्स पे क्लिक करो। अब देखो भाई यहाँ पे तुम्हें इस पे आ जाना है, फाइल वाले पे, और यहाँ से तुम्हें डिवाइस पर क्लिक करना है। अभी यहाँ पे तुम्हारा फा वाला आ गया। अब यहाँ से ऐड कर दो इसे। देखा भाई बहुत ही इजी है। और यहाँ से कट कर दो, तुम एडिट कर लो अपना। भाई अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।